आपका नाम क्या हुआ? उपेंद्र कुमार चौहान। कहाँ से आए हैं आप? ग्राम श्रीपुर पोस्ट द्रंडिया थाना बारह बांका जिला से हम आए हुए। बांका जिला से? अच्छा, तो क्या हुआ था प्रॉब्लम आपको? प्रॉब्लम हमको कमर में दर्द होता था और अच्छा। दोनों पैर जो है पीछे वाला भाग वो दर्द करता था और धीरे धीरे वो शून्य हो जाता था। अच्छा, कब से हो रहा था ये प्रॉब्लम? वो मतलब कि 26 अप्रैल को दिखाए थे कानपुर में। क्या बोले वहाँ पे डॉक्टर? वहाँ पे बोले कि आपका जो कमर का हड्डी है वो घसका हुआ है। अच्छा अच्छा, तो यहाँ कितना दिन से करवाया ट्रीटमेंट हमारे यहाँ? यहाँ आपके यहाँ हम 8 तारीख को आए थे तो शाम में ट्रीटमेंट कराए, फिर सुबह कराए, फिर शाम कराए, मतलब 8 तारीख से हम यहाँ पोस्टिक हुए। मैं 3 दिन लगातार करवाया फिर भी और आप जो का तो अभी आराम मिल रहा है आपको? हाँ, चलिए, अच्छा है, बढ़िया है।